अस्सलाम वालेकुम। ये देखें, ये हम क्या बना रहे हैं वीडियो। इतने लंबे लंबे दरख्त से आप यहाँ चढ़ सकते हैं। ये देखें, यहाँ हर तरह के वीडियो यहाँ देखिए सारे दरख्त लगे हैं। ये इतने प्यारे दरख्त हैं कि आपके जिंदगी कुछ ऐसे पसंद हैं। यकीन करें, ये बहुत ही बड़े लंबे दरख्त हैं। इनसे ये खौफनाक दरख्तों से सबको नहीं डरते। ये देखिए सारे बादल नजर आ रहे हैं, धूप भी ज़्यादा है और बादल भी सारे बने हुए हैं। हमने कहा आपकी लाइक नीचे लाइक ज़रूर करेंगे।